चलो दोस्तों देखते हैं आखिर किस देश का टेप सबसे मजबूत है। तो सबसे पहले ये पागल लड़का पाकिस्तान का सबसे मजबूत टेप लेकर उसका ट्रैम्पोलिंग बनाकर जैसे ही उस पर जंप करता है तो पाकिस्तान के टेप का धज्जियां उड़ जाता है और कंपटीशन से बाहर हो जाता है। और जैसे ये पागल लड़का चाइना का सबसे मजबूत टेप लेकर उसका ट्रैम्पोलिंग बनाकर जैसे ही उस पर जंप करता है तो चाइना का टेप का भी धज्जियां उड़ जाता है और कंपटीशन से बाहर हो जाता है। और अब बारी है हमारे इंडिया का। आपको क्या लगता है दोस्तों, इंडिया जीतेगा या नहीं? लेकिन वह देखने से पहले भारत पाकिस्तान में आप किसको प्यार करते हैं? पाकिस्तान को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक करेंगे और भारत को प्यार करने वाले चैनल को सब्सक्राइब। याद रहे, भारत से प्यार करने वाले ही सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट में जय हिंद जरूर लिखेंगे। और लास्ट में आप लोग देख ही सकते हो, जैसे ही ये लड़का भारत के सबसे मजबूत टेप से ट्रैम्पोलिंग बनाकर उस पर जंप करता है तो इंडिया का टेप लास्ट तक नहीं टूटता और कंपटीशन जीत जाता है।